छोटे बच्चे जिन्हें खांसी और जुकाम होता है, उनकी रात की नींद बेचैनी भरी होती है। सामान्य बाम के विपरीत, जिसमें मेंथोल, कपूर और कृत्रिम सुगंध जैसे तत्व होते हैं, नेज़ोबडी बाम में डिल लीफ, कैमोमील, लैवेंडर, पिचूली, धनिया और नीलगिरी के प्राकृतिक आवश्यक तेल होते हैं। नेज़ोबडी खांसी से राहत दिलाने में मदद करता है और आपके परिवार को रात में चैन की नींद दिलाने में मदद करता है। नेज़ोबडी बाम एक सुरक्षित और प्रभावी आयुर्वेदिक बाम है।